जी अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या हाल है आप सबके। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। बेटा आज की जो वीडियो है वो नाइन्थ क्लास की हेल्थ साइंस का बेटा पांचवा प्रैक्टिकल है। और ये प्रैक्टिकल बहुत इजी है ये भी। और ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाला प्रैक्टिकल है जो आप आपने मेडिकल मेडिकल के दुकान दुकान पे यानी कि अस्पताल में या जहाँ भी आप देखते हैं इसको, या किसी के घरों में भी होता है ये। तो ये बहुत इजी सा प्रैक्टिकल है। तो चलें इसका प्रैक्टिकल का नाम देखते हैं। इस प्रैक्टिकल का नाम हमारे पास क्या है, डिमोस्ट्रेट द यूज़ ऑफ स्टेटोस्कोप टू लिसन द साउंड एंड आइडेंटिफाई एनी प्रॉब्लम लाइक अ विजिंग एंड क्रैकिंग। यानी कि वो कहता है कि स्टेटोस्कोप को यूज़ करके, इस्तेमाल करके जो सांस की आवाज़ को सुने और उसके जो मिसाइल है जिस तरह के वीजिंग या क्रैकिंग की पहचान कर सकें। ठीक है ना, स्टेटोमीटर को यूज़ करके। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, टू लर्न हाउ टू यूज़ स्टेटोमीटर, कि हम स्टेटोमीटर को किस तरह यूज़ करते हैं टू लिसन अ बॉडी, किसी बॉडी की आवाज़ को सुनने के लिए, एंड आइडेंटिफाई द बर्थिंग प्रॉब्लम, और सांस लेने के जो मिसाइल हैं उनकी उनको हल के लिए। ठीक है ना। और इनके लिए आपको क्या चाहिए, ऑपरेटर और मटेरियल क्या चाहिए, स्टेटोस्कोप चाहिए बेटा, एक हेल्दी पर्सन चाहिए, एक चेयर चाहिए, एक नोटबुक या पेन चाहिए जिसकी आपने रीडिंग लेनी है। ठीक है ना। इसके मुतालिक जो रेलिवेंट थ्योरी है वो देख लेते हैं। स्टेटोस्कोप इट अ मेडिकल इंस्ट्रूमेंट, जो स्टेटोस्कोप है वो एक मेडिकल इंस्ट्रूमेंट है, एक तबी आला। और इसको यूज़ किस तरह किया जाता है, यूज़ टू लिसन टू इंटरनल बॉडी साउंड, यानी कि जिस्म के अंदरूनी हिस्से की जो आवाज़ें हैं उनको सुनने के लिए। और इट इज़ कॉमनली यूज टू लिसन टू हार्ट बीट्स एंड लंग साउंड। इसको आमतौर पर कहाँ यूज़ किया जाता है, दिल की धड़कन के लिए, हार्ट बीट्स के लिए, और लंग साउंड के लिए, और फेफड़ों की आवाज़ सुनने के लिए इसको कॉमनली यूज़ किया जाता है। जिस तरह कि आप देखते हैं कि अपनी डॉक्टर की दुकान पे जाते हैं, जिस तरह का ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है या किसी को बुखार होता है, यानी कई मसले होते हैं सांस के, तो वो आपके दिल के ऊपर वो रखती हैं स्टेटोस्कोप, और आपकी दिल की धड़कन भी पता करते हैं और आपके फेफड़ों की आवाज़ भी पता करते हैं। और उसके बाद देखिए, विजिंग इज़ अ वास्टरिंग साउंड केस्ड बाय अ नैरोड एयर वाई। जो विजिंग एक सीटी जैसी आवाज़ है, सीटी जैसी आवाज़, जिस तरह कि आपको नज़ला लगा हो। ठीक है ना, सांस की नाली के तंग होने से पैदा होती है। जिस तरह कि आपको नज़ला लगा हो तो आपकी शू शू की आवाज़ आती है ना, शू शू की आवाज़ आती हो, इस तरह शू शू की आवाज़ आती है, सीटी की आवाज़ आती है। ठीक है ना, तो ये विजिंग वाली प्रॉब्लम है। और क्रैकिंग वाली है, क्रैकिंग एक टूटने जैसी आवाज़ होती है जो फेफड़ों में पानी या मसले की निशानदेही करती है। क्या कहते हैं कि फेफड़ों में पानी भर गया है। ठीक है ना, ये क्रैलिंग की हमारे पास ये जी पहचान होती है। ठीक है ना, तो ये इसकी थ्योरी है। उसके बाद आगे इसका प्रोसीजर क्या है, मेक द पर्सन सिट कंफर्टेबली, और शख्स को आरामदा हालत में आपने बैठाना है। और प्लीज़ दी एयर पीसीज ऑफ द स्टेटोस्कोप इन योर एयर। और जो स्टेटोस्कोप के जो पीसीज होते हैं, अभी इधर स्टेटोस्कोप के जो पीसीज होती हैं दोनों, ये तो स्टेटोस्कोप है ना, इसके पीछे पीसीज होते हैं जो दोनों कानों में लगाए जाते हैं। ठीक है ना, दोनों कानों में लगाए जाते हैं आवाज़ सुनने के लिए। और प्लीज द चेस्ट पीस्ड ऑन द चेक और अ बैक ऑफ अ पर्सन। स्टेटोस्कोप का चेस्ट पीस सीने या कमर के ऊपर रखें, ज़्यादा वो सीने के ऊपर रखते हैं और कईयों के वो कमर के पीछे भी रख देते हैं। उसके बाद देखिए, आस्क द पर्सन टू बर्थ नॉर्मली, शख्स को कहें कि आप आस्ता आस्ता से या सांस लें अपनी नॉर्मल हालत में। और लिसन केयरफुली फॉर अ बर्थिंग साउंड, और सांस की आवाज़ आप गौर से सुने। और आइडेंटिफाई नॉर्मल एंड अब नॉर्मल साउंड, वीजिंग एंड क्रैकिंग, नॉर्मल या गैर नॉर्मल आवाज़ें यानी कि वीजिंग और क्रैकिंग को पहचाने। और पीट एट अ डिफरेंट पोजिशन और अ चेक एंड बैक, सीने और कमर के मुख्तलिफ हिस्सों पर इसको दोहराएं। पहले आप सीने के ऊपर रख लें, फिर सीने से थोड़ा सा नीचे रख लें, फिर बैक के ऊपर रख लें। ठीक है ना, तो इस तरह ये चार पांच आपने जगहों पर इसको रख के रिपीट करना है ये काम। फिर उसकी जो रिपीट करने के बाद आपने फॉर चेस्ट के फ्रंट के ऊपर आपने देखना है वहाँ कौन सी आती है साउंड की हर्ट, सुनी गई आवाज़ नॉर्मल है या गैर नॉर्मल है। फिर चेस्ट के बैक के ऊपर, फिर लेफ़्ट साइड, फिर राइट साइड, इस तरह करके आपने उसकी ऑब्जर्वेशन करनी है। ठीक है ना, इसकी क्या करनी है, आपने ऑब्जर्वेशन करनी है। उसके बाद देखिए इसका रिजल्ट क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि स्टेटोस्कोप का इस्तेमाल सीख लिया है और जिस्म की आवाज़ कामयाबी से आपने पहचान लिया। अब इसकी प्रोडक्शन क्या होनी चाहिए, एहतियाती तदाबीर, यूज़ अ क्लीन स्टेटोस्कोप। स्टेटोस्कोप को आपने साफ़ रखना है। प्लेट इज़ प्रॉपरली ऑन दी बॉडी, जिसम के सही हिस्से के ऊपर रखना है। लिसन इज़ अ क्वाइट इन्वायरमेंट, पुरसकून माहौल में इसको करना है। और हेल्थ इज़ हैंडल द इंस्ट्रूमेंट केयरफुली, आले को एहतियात से आपने इस्तेमाल करना है। तो ये सारा काम आपने करना है अच्छे तरीके के साथ। ठीक है ना, अब ये ज़रा मैं आपको दिखा दूँ, इस तरह आपने अच्छे तरीके के साथ, ये यहाँ दिल के ऊपर भी लगते हैं, लंग्स, दिल के ऊपर भी, फिर लंग्स के ऊपर भी यहाँ रखते हैं। यहाँ से आपको आवाज़ का पता चलता है। ठीक है ना, तो आप इसकी प्रॉब्लम को जान सकते हैं। ठीक है।
है ना, स्टेटोस्कोप की मदद से। अब इसके मुतालिक बेटा क्वेश्चन आंसर क्या आ सकते हैं, पूछ सकते हैं वाई के तौर पर। और ये देख लें, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो कहता है कि व्हाट इज़ अ स्टेटोस्कोप, स्टेटोस्कोप क्या होती है, और इट इज़ अ डिवाइस यूज टू लिसन टू इंटरनल बॉडी साउंड, जिस्म के अंदरूनी हिस्से की आवाज़ें सुनने के लिए। और दूसरा क्वेश्चन है व्हाट साउंड केयर वी हेयर विद अ स्टेटोस्कोप, हम स्टेटोस्कोप की मदद से कौन सी आवाज़ें सुन सकते हैं, हार्ट बीट और लंग साउंड, दिल की धड़कन और फेफड़ों की आवाज़। और तीसरा है व्हाट इज़ अ वीजिंग, वीजिंग क्या होती है, सांस की नाली के तंग होने की वजह से पैदा होने वाली सीटी की आवाज़। और व्हाट इज़ अ क्रैकिंग, और क्रैलिंग क्या होती है, अ पॉपिंग साउंड इज़ लंग ड्यू टू फॉल्ट, फेफड़ों में पानी की वजह से टूटने जैसी आवाज़। ठीक है ना। उसके बाद वाई इज़ अ स्टेटोस्कोप इंपॉर्टेंट, स्टेटोस्कोप क्यों इंपॉर्टेंट है, इट इज़ हेल्प टू डायग्नोजिंग और डिजीज़, ये बीमारियों की तशखीस में मदद देती है। तो ये बेटा आपके 5 वाइवा के क्वेश्चन है, और ये आपका 5वां प्रैक्टिकल है कि आपने स्टेटोस्कोप की मदद से आपने बर्थिंग लिसन करनी है, आपने साउंड करनी है, और बाद में आपने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करनी है लाइक अ विजिंग एंड क्रैलिंग, सीटी की आवाज़ और फेफड़ों में पानी भरने के टूटने की आवाज़। तो ये हमने ये वाला प्रैक्टिकल कर लिया अच्छे तरीके से। मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रैक्टिकल की समझ आ गई होगी, आसान सा प्रैक्टिकल था, साथ आपको मैं तस्वीर से भी दिखा देता हूँ कि यार इस तरह ये करना है। ठीक है ना। तो ये बेटा आपका आसान सा प्रैक्टिकल था। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे छठा प्रैक्टिकल करवाएंगे। अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।